हेलो यूट्यूब नमस्ते प्रणाम। तो आप लोगों को मेरे ब्लॉग वीडियो में फिर से स्वागत है। और आज का रेसिपी हम लेके आ चुके हैं, और जो कि आप लोग देख सकते हैं ये क्या चीज़ है। आप लोग देख के समझ होइएगा कि क्या चीज़ हम बना रहे हैं। तो आप लोग को बता दें क्या बना रहे हैं हम। तो ये देखिए हमारे घर आया था जो कि पचौनी, और पचौनी को बढ़िया से बना रहे हैं, पानी खौला के और बढ़िया से पचौनी के धो लिए हैं। उसके बाद इसको पानी में रख के और उसको छुड़ा रहे हैं। ऐसे बहुत अच्छे से छूट जाता है। ऐसे बहुत आदमी तो चूना से छुड़ाता है, पर चूना से छुड़ाने में बहुत टाइम लगता है, इसीलिए हम पानी में छुड़ा लेते हैं। इसे बहुत अच्छा छूट जाता है। तो ये देखिए आप लोग कैसे छूट रहा है, एकदम पूरा छूट के एकदम उज्जर हो जाता है। आप लोग ब्लॉग वीडियो बने रहिए। ये देखिए इसको पीस काट काट के छुड़ा रहे हैं। ये देखिए इसको छोटा छोटा पीस में काट लेते हैं। और काट के इसको उसके बाद बढ़िया से धोएंगे, उसके बाद बनाएंगे। तो आप लोग ब्लॉग वीडियो में बने रहिएगा। आप लोगों को दिखाते हैं। ये देखिए फिश कट आ चुका है थोड़ा थोड़ा। इसी तरह काट लेते सब काटा। उसके बाद इसको बढ़िया से बनाएंगे।
तो आप लोग जो भी हमारे यूट्यूब चैनल पर नए आए हैं, मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और ये देखिए हम इसमें तेल और तेजपत्ता रख के प्याज रख दिए, भूज रहे हैं। प्याज जो कि गल जाएगा उसके बाद इसमें रखेंगे कचौनी। ये देखिए इसको हम रख रहे हैं इसमें, ये रख के और इसको बढ़िया से फ्राई कर रहे हैं पहले। ये देखिए इसमें कुछ था तो हम निकाल दिए हैं।